इनमें ये जो आरोपी मनोज तिवारी करके 54 उम्र का है, 54 उम्र है। 2002 में उसके ऊपर चीटिंग का केस दाखिल हुआ था। जब दरवाजा खोला तो एक लेडी आया ताकि वो आरोपी की मिसेज था। तो आरोपी के बारे में उनके पास इंक्वायरी किया तो उन्होंने बोला नहीं है। कम से कम 3 घंटा उन्होंने किया, वेट लगा के पुलिस को हेल्प नहीं किया। 3 घंटा लोकल पुलिस भी आए थे मदद के लिए। 3 घंटा अंदर नहीं लिया। बाद में 3 घंटे के बाद अंदर लिया तो पुलिस ने वो देखा इधर उधर। आरोपी जो है वो वॉशिंग मशीन के टब में वो छुपा के बैठा था। तो मतलब उसको निकल के आए हम।